हेलो एवरीवन। पिछली वीडियो में इसका मैग्नेट कवर चेन कवर फिटिंग करे थे। इस वीडियो में इसका क्लच और साइलेंसर फिटिंग करेंगे। क्लच कवर और साइलेंसर आपको कंप्लीट बाइक का वीडियो बनेंगे इसका। इसके स्क्रू फिटिंग हो गए। अभी इसका 2TL के पाइप का पट्टी लगा लेंगे। इसका पट्टी लगाना ज़रूरी है, नहीं तो पाइप इधर उधर हट जाते रहता। अभी सही फिटिंग हो गया। अभी ये इसका छोटा वाला जो ऑयल सप्लाई होता है वो उसको मैनिफोल्ड में बैठा लेंगे कार्बोरेटर में। एक जो है ऑयल की टैंक को जाता है इसका 2TL का। ये दोनों भी बढ़ गए। और ये ऑयल पंप का स्लेटर केबल जो आता है वो ऑयल पंप का उसको बैठा लेंगे। ये ऑयल ले लिया, अभी इसमें बैठा लेंगे। ये वायर बैठ गया हमारा ऑयल पंप में। और एक्सीलेटर का शटर में उसका कार्बोरेटर खोल के इसके शटर में बैठा लेंगे। ये कार्बोरेटर का शटर है, ये भी बैठ गया। अभी इसको फिटिंग कर लेंगे उसमें। ये इसका एक्सीलेटर फिटिंग हो गया। अभी इंजन ऑयल भी डाल लेंगे इसमें। ये इंजन ऑयल डल गया हमारे गाड़ी में। ऑयल गेज अच्छा साफ करके फिटिंग कर देंगे इसमें। अभी ऑयल 2TL डालने के बाद इसमें हेल निकालना बहुत ज़रूरी रहता। ये ऐसा करके इसमें से हेल निकाल लेंगे 2TL का। ये हमारा हेयर निकल गया ऑयल का इसमें से। अभी इसका स्क्रू फिटिंग कर देंगे। कंपलसरी 2 स्ट्रोक व्हीकल्स में हेयर निकालना ज़रूरी है, ऑयल ख़त्म हो गया तो। अभी इसका कवर फिटिंग कर लेंगे। ये हमारे कवर्स फिटिंग हो गए। किक रॉड फिटिंग कर लेंगे अभी इसका। इसमें लेंकी बोल्ट आता है 6 नंबर का, इसको अच्छे से लॉक कर लेना है। ये लॉक हो गया है। अभी इसका साइलेंसर फिटिंग कर लेंगे इसका। साइलेंसर को भी पाउडर कोट कराए थे अपन। पेंट तो नहीं टिकता इस पे क्रोम पे। पाउडर कोट कराने से इसका लाइफ अच्छा रहता, नहीं तो क्रोम पे क्या है पेंट करवाने से वो निकल जाता। अभी इसका फिटिंग कर लेंगे साइलेंसर का। थोड़ा पट्टी सता रहा था, बैठ गया। अभी इसको टाइट कर लेंगे। इसको 12 नंबर का टिपाना लेके हल्का हल्का सा टाइट कर लेंगे इसको। ये हमारा सामने साइड में फिटिंग हो गया अभी। रॉचिट से अच्छा दबा के लॉक कर लेंगे दोनों साइड भी।
अभी नीचे वाला भी बोल्ट फिटिंग कर लेंगे इसका। साइड का भी बोल्ट फिटिंग कर देंगे अभी। बिल्कुल इसका सामने का टायर, पीछे का टायर, मैग्नेट कवर, क्लच कवर, हेड कंप्लीट फिटिंग हो गया। इसका वायरिंग नेक्स्ट वीडियो बनाना है, उसके अंदर कंप्लीट इसका वायरिंग फिटिंग करेंगे और बाइक को भी